ए भाई, सपने तो दोनों आंखें देखती हैं ना। और तेरी दूसरी आंख कौन है? मैं तो हूँ। मैदान में जाएंगे, झंडा गाड़ेंगे और सबकी फाड़ेंगे। यहाँ के कानून हमारे हैं और कायदे भी। You're married to the game now, so please be loyal in this relationship. Welcome to Maidan. Ready for the ride? ये कौन है? ये तो इन्फ्लुएंसर है मैदान की। इंडिया, पोलैंड, कहाँ की है तू? फिलहाल तुम्हारे औकात के बाहर की हूँ। हाय गर्मी। We all know this Maidan is illegal. Who can challenge that? जो काबिल होगा सामने आ जाएगा। अरे बाबा, मर जाता, ऊपर वाले के घर जाता। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे भाई की मौत मैदान में हुई? मेरे को सिर्फ मेरे भाई की सच्चाई जानिए, समझी? और ये हमें सिर्फ एक ही आदमी बता सकते हैं। कोई अपने प्यार के लिए खेलना चाहता है तो कोई अपने भाई के लिए खेलेगा ना, पर हांडी में माइच फोड़ेगा। Let's go! तेरी चैलेंजर रेस में मैं तेरे को चैलेंज करता है। हिम्मत तो आजा, आजा। रेस का सिर्फ एक रूल होगा, जो जीतेगा वो जिएगा। ये लोग साथ में कैसे? It's for the sake of the country. हाँ, मस्त है। अपने यहाँ पे भी सिंघम, सिम्बा, सूर्यवंशी साथ में ही आते हैं।